सब्सक्राइब कीजिए टैग कैश टी चैनल को और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए वीडियो से लेटेस्ट अपडेट के लिए। हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डेल लैटिट्यूड E7470 की बैटरी रिप्लेसमेंट की। किस तरीके से करें इस बैटरी को रिप्लेस इस लैपटॉप में। तो चलिए आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। लैपटॉप के बैक कवर में आपको यहाँ पे मिल जाता है, इसकी इनबिल्ट बैटरी होती है इसके कवर के अंदर। तो जल्दी से हम कवर को ओपन कर लेते हैं स्क्रू ड्राइवर से। और बाकी सारे मॉडलों में बैटरी आती है बाहर, आसानी से ओपन हो जाती है, बट इसके अंदर उन्होंने बैटरी दी है इनबिल्ट केबल के साथ पे, इसलिए रिप्लेस करने में थोड़ा सा मुश्किल होती है। कवर पूरा ओपन करना होता है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम इस कवर को ओपन कर लेते हैं, सारे स्क्रू ओपन करेंगे, जितने भी स्क्रू लगेंगे और ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर ओपन दिखाई देगी आपको। तो यह बैटरी दिख जाती है साइड में। यहाँ अगर आप देखें तो यहाँ पे एक कनेक्टर होता है, इस कनेक्टर को आपको यहाँ से ऊपर करके पुल करके खींचना होता है, उसके बाद आप बैटरी यहाँ से निकाल सकते हैं। इसमें बाकी अब बात करें यहाँ पे तो देखिए यहाँ रैम होती है और यहाँ पर हार्ड डिस्क होती है इसकी। बैटरी को हम निकाल लेते हैं। बैटरी इस तरह की निकलती है, बैटरी पे साथ में कनेक्टर जुड़ा होता है। इस कनेक्टर को भी आपको बाहर निकालना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि जो नई बैटरी आती है उसमें कनेक्टर नहीं आता है, इसलिए इस कनेक्टर केबल को आपको यहाँ से भी इस तरह साइड से भी निकालना होगा। इस तरह की ये केबल निकल आती है बाहर। आइए अब बैटरी को हम जो हमने बैटरी ऑर्डर की थी वो बैटरी हमारे पास आ गई है। इस बैटरी को जल्दी से ओपन कर लेते हैं कवर के अंदर से। तो इस कवर से जल्दी से हम बैटरी ओपन करेंगे तो ये ओरिजिनल डेल की बैटरी है। बाकी मार्केट में लोकल भी मिल जाती हैं, बट लोकल बैकअप नहीं देंगी, इसलिए आप रिकमेंड करते हैं आप डेल की बैटरी ही परचेज़ करें, ताकि आपको बेटर उसके बैकअप जो है पावर का मिल सके इस लैपटॉप के साथ में। चलिए बैटरी को ओपन करते हैं। इस तरह से बैटरी जो आ जाती है इसके पॉली पैक के अंदर, इसको ओपन कर लेते हैं। बैटरी ओरिजिनल है, इसकी आप चेक कर सकते हैं अपनी पुरानी बैटरी के साथ में। और उसका वॉट जो होता है 65 वॉट और 55 वॉट जो होती है वो आप उसमें मैच कर सकते हैं। इस तरह की बैटरी होती है। कनेक्टर आपको पुरानी बैटरी से निकालना होगा, इसको कनेक्टर को यहाँ पे इसको फिट करना होगा वो नई बैटरी के साथ में। वो कनेक्टर फिट करने का बहुत ही आसान तरीका है। इसमें जिस तरीके से इसका जो बैठाने के इसके खाँचे होते हैं वो सेम होते हैं, तो आपको परेशानी नहीं होगी किसी भी तरीके की इस केबल को लगाने के लिए कनेक्टर में। चलिए जल्दी से कनेक्टर को हम लगा लेते हैं। इस कनेक्टर को लगाने के बाद हम बैटरी को अपने लैपटॉप के अंदर फिट करेंगे और लैपटॉप के अंदर वाले इस स्लॉट में इस केबल को कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से बैटरी जब आती है, जो इसका जो मेटल का पार्ट होता है वो रहता है लैपटॉप के अंदर वाली साइड में, और जो बैटरी का प्लास्टिक पार्ट होता है वो रहता है ऊपर की साइड में, इसलिए अभी इसे ध्यान रखें। और जो पेच लगाने का ऑप्शन होता है वो भी आपको इस तरह से आपको मिल जाएगा। या इसके बाद हम फिट कर देते हैं इसको, हम इसके अंदर केबल को यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं इसी के अंदर। और साथ में आप अपने स्क्रू ड्राइवर के साथ से इस बैटरी का पेच भी वहाँ पे लगा दीजिए, ताकि बैटरी लूज़ ना रहे। बस काफ़ी इतना ही होता है इस बैटरी रिप्लेसमेंट में। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आप अपनी बैटरी को आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं। वीडियो लाइक ज़रूर करना ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर पहली बार आए हैं तो। और बाकी नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।